लिए लगने वाली चीज़ें, तो पहले हम इसका डो बना लेते हैं। तो डो बनाने के लिए लगने वाली चीज़ें पानी, ऑयल, नमक, मैदा। तो शुरू करते हैं। मैदा मैंने 1 कप लिया है। नमक, ऑयल। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमें इस तरह से मिलाना है इसे, ताकि हमारी कचौरी खस्ता बने। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करके पानी डालेंगे। हमें इसे बिल्कुल ही धीमे धीमे तरह से भूनना है। इस तरह से। इस तरह से भूनना है हमें। हमें डो को सॉफ्ट बनाना है। इस तरह से। अब हम इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। कचौड़ी का मसाला बनाने के लिए लगने वाली चीज़ें मूंग दाल को मैंने 1 घंटा भिगो के रखा था। अजवाइन, हरा धनिया, जीरा, धनिया पाउडर, घर पे बना हुआ काला मसाला, हींग, सौंफ और ऑयल। तो शुरू करते हैं। तो पहले हम दाल का पानी निकाल लेते हैं। तो पहले अब हम इसे मिक्सी जार में डाल के इसे दरदरा पीस लेंगे। इसे मैंने दरदरा पीस लिया है इस तरह से। अब हम इसका तड़का बना लेंगे। ऑयल को गर्म होने देते हैं। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। जीरा, अजवाइन, सौंफ,
धनिया पाउडर, मसाला, दाल, अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। बेसन आटा, बेसन आटे से क्या होता है, हमारे कचौरी का टेस्ट बढ़ जाता है। आप चाहो तो डाल सकते हैं। हमारा मसाला बनके तैयार है। अब बढ़ते हैं डो की तरफ। हमारे डो को आधा घंटा हो गया है। देखिए हमारे डो में किस तरह से पर्दे आए हैं, इस तरह से। अब हम इसमें धनिया डाल देते हैं। इसे मिला लेंगे। तो अब हम इसकी कचौड़ियाँ बना लेते हैं। हमें इसका छोटा सा ऐसा बॉल बना लेना है। इसका हमें इस तरह से कटोरा बना लेना है। इस तरह से। अब हम इसमें थोड़ा सा आटा लगा देंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच मसाला डाल देंगे। इस तरह से करना है हमें। इसे पूरी तरह से बंद कर लेंगे। इस तरह से। इसकी जो ये चोटी होती है इसमें ही डाल देंगे हम। इस तरह से इसे पूरी तरह से फैला लेंगे ताकि मसाला किनारों में पहुंच जाए। इस तरह से हम पूरी कचौड़ियाँ बना लेंगे। इस तरह से कचौड़ियाँ बना ली है। अब हम इसे तल लेते हैं। हम इसे मीडियम फ्लेम पे तल लेते हैं। इस तरह से हमारी कचौरियाँ धीरे धीरे ऊपर आने लगती हैं। अब हम इसे पलटा लेते हैं। अब ये हल्के ब्राउन हो चुकी है।
अब ये हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसे सर्व कर लेंगे। ज़रूर बनाकर देखिए और हमें कमेंट करें कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं दूसरे चटपटे रेसिपी के साथ। बाय, टेक केयर।